खांसी अगर किसी को गोते वाली खांसी है या बच्चों को बहुत ज़्यादा खांसी होती है, बड़ों को खांसी होती है, ख़वातीन में मसाइल हैं, मर्दों में है, तो खांसी का बेहतरीन इलाज ये है कि छोटा शहद लें बेरी वाला, उसके अंदर काली मिर्च को पीस कर 2 चम्मच शहद में 3 से 4 काली मिर्चें पीस कर उसमें ऐड करें और उसमें एक लीमू जो है उसको निचोड़ कर इसको अपनी उंगली के साथ इस्तेमाल करें, अच्छे तरीके से मज़े लेकर खाएं, तो इंशाअल्लाह खांसी जो है बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। और मुमकिन हो तो इसके साथ नीम गर्म पानी का इस्तेमाल करें, बादी और तली हुई अशिया से परहेज़ करें, इंशाअल्लाह मुकम्मल ठीक हो जाएंगे। वस्सलाम।